सो फेंडर निकालने के लिए, फेंडर को बोल्ट्स निकालने के लिए 12 mm का सॉकेट आप यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास न्यूमेटिक है तो अच्छी बात है, नहीं तो रैचेट यूज कर लो। अगर नहीं है तो आप रिंग स्पैनर से भी निकाल सकते हैं। ज्यादातर करके ओपन एंड से मत निकालिए, क्योंकि ओपन एंड से निकालने की वजह से उसका जो हेड है वो खराब हो जाता है। बहुत सारे बोल्ट्स ऐसे ही रहते हैं जिसके वजह से, जो हमारी वजह से ही खराब होते हैं। अगर आप उसको ओपन एंड से खोलेंगे, ओपन एंड तभी यूज करना है जब आपका नट या बोल्ट लूज है, उसके बाद आप खोल सकते हैं। लेकिन अगर टाइट रहेगा तो अगर आप ओपन एंड से खोलेंगे तो वो डैमेज होने का चांसेस ज्यादा रहता है। Just hold it. इसको 4-12 के हेड के एमेट के बोल्ट्स हैं। अब जो फेंडर है, ये फेंडर तो हमने डिसलोकेट कर दिया है। अब ये जल्दी ऐसे नहीं निकलता है, क्योंकि इसका जो फाउंडेशन है ये थोड़ा अलग है। तो इसके लिए पहले हम बॉटम ट्यूब को नीचे लेंगे। ये निकालते समय बहुत तकलीफ होती है, क्योंकि इसका जो विड्थ है, अगर आप विड्थ देखेंगे, इसका जो विड्थ है वो ऑलमोस्ट फोक के जितना ही है। इसके निकालते समय थोड़ा तकलीफ होता है। जो है वो ऊपर खींच के रखे हुए, ताकि फोक जो है वो हम खोल सकते हैं। रबर बूट या तो फोक गेटर्स। अब इसको बॉटम से हम ओपन करने वाले हैं, जिसकी वजह से यहां से ऑयल पूरा जो है वो ड्रेन हो जाएगा। दोनों को खोल के रखना है, दोनों को पहले ड्रेन करके लेना है। इसको ड्रेन करने के बाद ही आपको फोक को नीचे निकाल के लेना है, और फिर उसके साथ ही फेंडर को आराम से खोलना है। अब बॉटम ट्यूब को खोलने के लिए पिस्टन को निकालना है, लेकिन उसका एक तरीका है। आपको ये जो ड्रेन प्लग आपने पहले निकाला था, उसको वापस थोड़ा सा फिट कर देना है, एटलीस्ट 2-4 थ्रेड। और उसके बाद इसको नीचे से प्लास्टिक से या प्लास्टिक हैमर से इसको थोड़ा सा टैप करना है। आप देख सकते हैं वो स्लोली अंदर जा रहा है। इसी तरीके से दूसरा भी आपको ओपन करना है, ताकि पिस्टन जो है वो अंदर चले जाए। दोस्तों, और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, अब अगर आप फोक का काम कर रहे हैं तो कभी भी इसका स्पेयर पार्ट जो है, यानी कि ऑयल सील जो है, फोक ऑयल सील, उसको रिप्लेस ही करना है, उसको वापस यूज नहीं करना है। अब देख सकते हैं ये अंदर चला गया है। ऐसे ही उसको निकाल के फिर आपको बॉटम ट्यूब खींचना है नीचे। मैंने बॉटम ट्यूब्स इससे डिसलोकेट कर लिया है पिस्टन से। अब ये करते समय
फेंडर को पकड़ के रखना है, क्योंकि फेंडर अभी तक हमने निकाला नहीं है। फेंडर को पकड़ के रखना है जिसकी वजह से वो गिरे नहीं। बॉटम ट्यूब जो है आपने देखा कि मैंने नीचे खींच के ली है। फेंडर को आराम से निकालना है। अब इसका आगे का रिपेयरिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब जो हमने डायग्नोस किया था पहले, इसको क्या प्रॉब्लम है ये हमें देखना है। तो जैसे कि मैंने कहा इसमें रिटेनर स्प्रिंग्स है। तो रिटेनर स्प्रिंग्स कौन सी है मैं आपको दिखा दूं। ये है इसकी रिटेनर स्प्रिंग। ये है छोटी स्प्रिंग रहती है जो यहां पे बैठती है। अब कैसे बैठती है ये निकाल के दिखाता हूं मैं। इसके लिए आपको स्पेशल टूल ही लगेगा, क्योंकि पिस्टन का जो बॉटम है वो आपको अगर खोलना है, आप देख सकते हैं कैसे परफेक्टली उसको, मैं आपको फिर भी एक बार दिखा देता हूं। ये जो टूल है ये इसको ऐसे बिठाना है। इसमें 4 खांचे हैं। इसको 4 पॉइंट्स दिए हुए हैं, टूथ दिए हुए, दांत दिए हुए हैं जो 4 पॉइंट्स में बैठ जाता है। और इसके बाद इसको खोलना है। खोलने के बाद आप देख सकते हैं आराम से हाथ से भी आप खोल सकते हैं। अगर जैम रहेगा तो ऑफ कोर्स आपको ये स्पैनर लगा के खोलना है। पुराने फोक्स थोड़े अलग थे। प्रिमिटिव टेक्नोलॉजी अभी के लिए हो सकता है, लेकिन पहले के जमाने में यही सबसे बेस्ट टेक्नोलॉजी थी। अभी अगर आप कंपेयर करेंगे तो ये आपके लिए बहुत, मतलब आप कहेंगे कि ये कितना हार्ड वर्क है, बहुत ही ज्यादा इसमें मेहनत लगती है। तो बेसिकली दोस्तों अभी आप देखो कि अगर हम गाड़ियां रिपेयर करते थे पहले के जमाने के, तो इसमें हम काफी टाइम लगाते थे सर्विसिंग करवाने के लिए या कोई भी रिपेयर करने के लिए। जब नई गाड़ी आई तो इसका रिपेयरिंग बहुत सिंपल हो गया। वर्कमैनशिप जो थी वो बहुत सिंपल हो गई है। और इसमें और उसमें बहुत डिफरेंस यही है कि कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज्यादा थे, इंजीनियरिंग अलग था। लेकिन ये इंजीनियरिंग अभी के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो इसमें जो है बहुत कॉम्प्लिकेशंस है। अभी आप देख सकते हैं मैंने पिस्टन तो निकाल लिया। आप देखेंगे कि इसमें स्प्रिंग नहीं है और ये बड़ी स्प्रिंग है। बड़ी स्प्रिंग का जो पिच है वो भी आपको ध्यान में रखना है। जो पतला पिच है वो नीचे रहना चाहिए और जो जाड़ा पिच है वो ऊपर रहेगा। पहले तो हम ये खोल के लेंगे। इसमें स्प्रिंग ना डालने की वजह से जब असेंबली किया है, अगर किसी और ने असेंबली किया है पहले तो वो भूल गया है या तो पता नहीं है कि इसमें स्प्रिंग आनी बहुत जरूरी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें प्रॉब्लम क्या होता है ये मैं आपको बता दूं। ये कहां से आवाज आती है ये मैं आपको बता दूं। इसमें भी स्प्रिंग नहीं है, इसका मतलब हमें स्प्रिंग बिठानी है। अब ये आवाज आती कहां से है? तो दोस्तों जब भी ये फोक, समझो ये अंदर स्प्रिंग मैंने बिठाई हुई है, मैं टेम्पररी लगा के दिखाता हूं आपको। जब आपका गाड़ी चलता है तो फोक अगर कभी दबते हैं फ्रंट से तो ये पिस्टन जो है ये ऊपर जाता है। जैसे ही ऊपर जाता है तो बड़ा वाला स्प्रिंग दबता है, लेकिन वो छूटता है तो वो आता है नीचे ऐसे
आप सुन सकते हैं, ये जो आवाज है, ये आवाज ही आपका फोक जो है, जब असेंबल कंडीशन में पहले मैंने जब वीडियो में दिखाया था आवाज कहां से जो है वो यहां से आती है, इसको स्टॉप करना है तो इसको